बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले 24 घंटों के दौरान मंगल 10 सितंबर से 15 सितंबर तक मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और नए सिलसिले के ज़रिए सर कौन कौन से इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ तूफ़ानी बारिश का इम्कान है, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आने वाले मज़ीद 2 से 3 रोज़ के दौरान मंगल 10 सितंबर से 12 सितंबर तक पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर समेत मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने की तवक्को। तेज़ धूप निकली रहेगी। कमज़ोर मगरबी सिलसिले के ज़रिए सर बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के बल्तिस्तान समेत मुल्क के सिर्फ शुमाली पहाड़ी इलाकों में चंद मकामात पर बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। किसान शहरी नोट फरमा लें, नए ताकतवर मगरबी सिलसिले और कुछ मानसून हवाओं के ज़रिए सर आने वाले जुमा से हफ्ता 13-14 सितंबर के दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, पेशावर समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में और इसी दौरान लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हाफजाबाद, फैसलाबाद, सरगोदा, लिया, भक्कर, मियाँ वाली, साहिवाल समेत सुबह पंजाब के मुख्तलिफ बालाई, वस्ती और मगरबी इलाकों में भी गरज चमक और तूफ़ानी आंधी के साथ कहीं कहीं बारिश और बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश और ओले पड़ने का इम्कान भी मौजूद है। मुल्तान डिवीजन समेत जनूबी पंजाब के चंद एक इलाकों में भी बारिश और आंधी का इम्कान बन सकता है। ताहम फिलहाल की रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी पंजाब, सूबा सिंध और बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में किसी खातर खा बारिश का इम्कान नहीं। मौसम मुसलसल खुश्क रहेगा और दर्जा हरारत भी मामूल के मुताबिक होंगे। ताहम हब्स और गर्मी की शिदत में थोड़ा सा इजाफा हो सकता है। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।